कितना रुपया लेके बनवाएंगे तो रुपया आज इसको कोई पेंटिंग नहीं कर सकता। सही कह रहे, पेंटिंग नहीं करो। हाँ पेंटिंग बुढ़िया में पेंटिंग तो हो जाएगी। तू 10 टहरा में पैसा लेकर गया था वो हाँ लोहा है, लोहा के बाप है यार जनाब। देखो ये हाँ सब लोग करीब आ जाओ फटाफट। 300 साल पहले लखनऊ आपको ये था और सारी जंगलात। अब हर दिशा में नजर मारो, लखनऊ में जाओ हर तरफ देखना, और ये हर फ्लोर में सेना तैनात है। हाँ दूर दूर दिशाओं में दिख देता है कौन दोस्त सारा कौन दिखता है, समझे कि नहीं। ये दिशा देखिए आपको, ये मस्जिद दिख रही है, ये लग रहा है यहीं पे है। ये 2.5 किलोमीटर आगे ठाकुर जो लोग नहीं जानते ठाकुर मस्जिद है, वो आपका गोलगोल दिख रहा है, छोटा नंबर गोल गोल वो सजावट ही नहीं मारा, वो आपका घंटा दिख रहा है 10 किलोमीटर बहुत बड़ा है। ये आपको मार्केट है, चिकनाल कपड़ा। ये व्हाइट वाला यहाँ से किंग जॉर्ज मेडिकल कॉलेज के से है। बादशाह का मुसाफिर खाना था, किसी घर में किसी मंदिर का आया कहाँ यही दे ले ले खींच फुड़िए खींच ले फुड़िए खींच। वाह वाह जोन में ये उसरी कौन खेला जा रहा है। चल चल ले ले नजदीक नजदीक चल चल अखे मार खींच लिए खींचे क्या होगा अखे मार खींचे जाते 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 चलो ये बतिया कुछ सुन ले मोर भाई।